संस्कृत विद सोनम में आप सभी का सादर अभिनंदन व स्वागत। तो चलिए सीखते हैं आज संस्कृत में पशुओं के नाम, एनिमल्स नेम। ठीक है, ये देखिए इधर गजह, गजह हाथी, गजह, गजह हाथी। वानरह बंदर, एक बंदर वानरह, बहुत सारे बंदर वानराह। एक हाथी गजह, बहुत सारे हाथी गजाह। गजह वानरह। सिंहः शेर, एक शेर सिंहः, बहुत सारे शेर सिंहाः। आ की मात्रा लग जाएगी बस। उष्ट्रः, उष्ट्रः ऊंट, एक ऊंट उष्ट्रः, बहुत सारे ऊंट उष्ट्राः। व्याघ्रः बाघ, एक बाघ व्याघ्रः, बहुत सारे बाघ व्याघ्राः। अश्वः घोड़ा, अश्वः घोड़ा, एक घोड़ा अश्वः, बहुत सारे अश्वाः। भल्लुकः भालू, भल्लुकः भालू, एक भालू भल्लुकः, बहुत सारे भालू भल्लुकाः। गर्दभः गधा, एक गधा गर्दभः, बहुत सारे गधे गर्दभाः। कुक्कुरः कुत्ता, कुक्कुरः कुत्ता, एक कुत्ता कुक्कुरः, बहुत सारे कुत्ते कुक्कुराः। अजा बकरी, अजा बकरी, एक बकरी अजा, बहुत सारी बकरियां अजाह। विडालह बिल्ला, एक बिल्ला विडालह, बहुत सारे बिल्ले विडालाह। मूषकः चूहा, एक चूहा मूषकः, बहुत सारे चूहे मूषकाः। धेनुः गाय, धेनुः गाय, एक गाय धेनुः, बहुत सारी गाय धेनवः, धेनवः। गाय को गौ भी बोलते हैं। तो ये हैं पशुओं के नाम। गजः वानरः सिंहः उष्ट्रः व्याघ्रः अश्वः गर्दभः भल्लुकः कुक्कुरः अजा धेनुः गौः मूषकः विडालः। धन्यवादः।